हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करता हूँ आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों तो ये देखिए, अमेज़ॉन से मैंने M30 सैमसंग मंगाया दोस्तों, और पैकेजिंग इसका ओपन है। क्योंकि ना दोस्तों मैंने वही ओपन करके चेक किया कि आजकल थोड़ा बहुत फ्रॉड हो रहे हैं, तो दोस्तों उसके वजह से मैंने ओपन करके चेक किया। तो ये देख सकते हैं M30 इसका बॉक्स ऐसा है दोस्तों। तो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ हर एक चीज़। सॉरी, ये M30 का बॉक्स है दोस्तों। यहाँ पे कुछ ऐसा रिटेल यूनिट है, और उसके बाद पीछे देखेंगे ना दोस्तों, तो आप सबको पता है कि पीछे स्पेसिफिकेशन लिखे रहते हैं। तो ये सब स्पेसिफिकेशन है। 6000 बैटरी, 48 मेगापिक्सल कैमरा, 128 GB का हम लोग ने मंगाया है, और ये सारे फीचर्स है इसके जो कि बॉक्स पे आपको दिख रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ से आप पूरा फीचर्स इसके देख सकते हैं दोस्तों। तो इसके बाद हम इसको ओपन करते हो, और मैंने इसको ओपन करके मतलब इसलिए देखा था ना दोस्तों, ताकि मतलब आजकल फ्रॉड हो रहे हो, तो उसके वजह से कैसे वो फ्रॉड को मतलब एक बार चेक किया जा सके। तो उसके वजह से दोस्तों ये देखिए ओपन हुआ है हमारा सील इसका। इसके बाद दोस्तों मैं ओपन कर रहा हूँ इसको, और ये देखिए ओपन हो गया। यहाँ से आप पूरा मोबाइल देख सकते हैं कि मोबाइल कितना ही अच्छा है दोस्तों। और यहाँ पे देख लीजिए, मैंने ब्लू कलर का मंगाया है, तो ये इसका ब्लू कलर है दोस्तों। और इसके बाद मतलब इसका पीछे का डिज़ाइन आप देख सकते हो, और ये उसका डिस्प्ले देख सकते हैं कि कितना बड़ा डिस्प्ले है दोस्तों। डिस्प्ले के बाद हम इसको पूरा दिखाने के बाद आपको ले चलता हूँ इसके बॉक्स कंटेंट पर दोस्तों। इसको साइड रखता हूँ, और बॉक्स में देखिए दोस्तों चार्जर दिया है और USB Type-C पोर्ट दिया है। मैंने पर्सनली देखा है, हेडफोन जैक इसमें दिया नहीं है दोस्तों। और ये थोड़े बहुत उसके डिटेल्स है चार्जर्स के, जो आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे मतलब USB Type-C पोर्ट दिया है दोस्तों। तो ये होने के बाद हम आते हैं अपने मोबाइल पे, और मोबाइल का फिजिकल ओवरव्यू मैं आपको शो करता हूँ दोस्तों। यहाँ से मैंने मोबाइल ऑन कर लिया है, बूट आउट सेटअप कर लिया मैंने दोस्तों। तो डायरेक्टली आपको मोबाइल दिखाने के लिए कि ये देखिए मैंने डायरेक्टली ओपन कर लिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पावर बटन है, यहाँ पे वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन है, ऊपर नॉइज़ कैंसिलेशन है दोस्तों। यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल है, जहाँ पे शो कर रहे हैं ना दोस्तों, वहाँ पे सिम इजेक्टर टूल। नीचे यहाँ से देख सकते हैं स्पीकर है, USB Type-C पोर्ट है, और हेडफोन जाएगा दोस्तों। तो वो भी आप देख सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों हमारा मोबाइल पूरा ऑन हो गया दोस्तों। तो यहाँ से हम अनलॉक करते हैं, और ये देखिए पूरा सेटअप हो गया हमारा मोबाइल। इस पर मैंने वाईफाई कनेक्ट किया था, लेकिन बाकी सब मतलब कुछ ऐड नहीं किया, जैसे सिम नहीं डाला है। बस आपको अनबॉक्सिंग के लिए इसको ओपन करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो इसमें एंड्रॉइड 9.0 का सपोर्ट दिया, और यहाँ से देख सकते हैं थोड़े बहुत प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन है, जैसे नेटफ्लिक्स है, अमेज़ॉन है। यहाँ से इसका कैमरा मैंने ओपन कर दिया दोस्तों। और कैमरा आपको पता ही है कि ये फ़ोटो में है। देखिए दोस्तों, ये नॉर्मल फ़ोटो, यहाँ पे लाइव फोकस दिया है, फिर प्रो मोड दिया है, फिर से प्रो मोड के बाद पनोरमा दिया है, पनोरमा के बाद दोस्तों फूड दिया है, फिर नाइट मोड भी दिया है। तो यहाँ से आप हर एक चीज़ देख सकते हैं दोस्तों, और 4K भी यहाँ से आप हर एक चीज़ इसमें देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद वीडियो दिया है, वीडियो में भी सुपर स्लो मोशन भी दिया है, और स्लो मोशन भी दिया है दोस्तों, और हाइपरलैप्स दिया है। तो ये सारे फीचर्स है जो कि कैमरे में ऑलरेडी एडेड है दोस्तों। और वीडियो पे चलते तो वीडियो में वाइड एंगल का भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद हम सेटिंग में जाते हैं, तो मैं आपको सेटिंग दिखाता हूँ। सेटिंग में 4K रिजोल्यूशन दिया है दोस्तों, अल्ट्रा HD तक का सेटिंग दिया है। सॉरी, यहाँ पे हाँ ये देखिए दोस्तों, अल्ट्रा HD तक रिकॉर्डिंग दिया है, मतलब 4K तक हम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं इसमें बहुत आसानी से, और फुल HD तो कर ही सकते हैं दोस्तों। उसके बाद नीचे चलेंगे तो थोड़े बहुत उसके कुछ सेटिंग्स वगैरह दिए है, तो वो हम आप चाहे तो देख सकते हैं दोस्तों। तो इसका फ़ोटो, इमेज सैंपल, हर एक चीज़ बहुत अच्छा है दोस्तों। तो कैमरा हो गया दोस्तों। तो कैमरे के बाद अब इसके सेटिंग में चलते हैं, और सेटिंग में मैं आपको दिखाता हूँ कि इन्होंने कितना मतलब स्टोरेज दिया है, कितना क्या दिया है दोस्तों। तो इसमें स्टोरेज डायरेक्टली शो नहीं करता, डिवाइस केयर पे जाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दिखाएगा, मेमोरी शो करेगा आपको कि कितना मतलब मेमोरी शो करेगा दोस्तों, कितना GB खाली हो कितना। तो यहाँ पे 108 GB के आसपास कुछ मेमोरी खाली है दोस्तों, 128 में से। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मतलब कितना मेमोरी भरा हुआ है इसका दोस्तों। तो ये क्लीन हो रहा है, ये क्लीन होने के बाद स्टोरेज शो करेगा दोस्तों। थोड़ा अभी रिबूट हुआ मोबाइल, तो थोड़ा स्लो चल रहा है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं जूम कर देता हूँ, तो यहाँ से आपको क्लियर दिख जाएगा दोस्तों कि 109 GB अवेलेबल स्पेस है 128 GB में से। तो इससे आपको अंदाज़ा लग सकता है कि आपको कितना स्टोरेज मिलने वाला है दोस्तों। नीचे रैम में भी देख सकते हैं, तो रैम में भी ना दोस्तों 3 GB के आसपास आपको मिलता है अवेलेबल स्पेस दोस्तों। तो यहाँ पे 1 सेकंड ले रहा है, हाँ ये देखिए दोस्तों 2.4 GB अवेलेबल है, 3.1 GB सिस्टम है, और 545 मतलब जो सिस्टम के ही एप्लीकेशन के रैम में मतलब किया है दोस्तों। उसके बाद नीचे जाते हैं तो दोस्तों हमको हर एक चीज़ सॉफ्टवेयर वर्जन One UI 1.5 दिया है दोस्तों, और एंड्रॉयड 9.0 का वर्जन दिया है। तो इससे समझ सकते हैं कि बहुत ही अच्छा। और इस मोबाइल में सबसे बड़ी खासियत है दोस्तों इसकी बैटरी, 6000 mAh की बैटरी, और पीछे ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप है, ये इसकी सबसे बड़ी खासियत। और पीछे फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया है, फेस अनलॉक भी दिया है। तो मुझे मोबाइल बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों। अगर आप चाहे तो फ्लिपकार्ट से ले सकते, सॉरी अमेज़ॉन से ले सकते हैं दोस्तों। मुझे 16,999 में पड़ा। तो बाय बाय।